चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरे पास बजाज कंपनी का पल्सर NS 125 सीसी बाइक है और इस बाइक में फ्रंट वाले पोजीशन से बहुत ज़्यादा खटखट का झरझर फड़फड़ का साउंड आ रहा है जब हम बाइक को जर्किन वाले रोड में ड्राइव करते हैं उस टाइम। इस बाइक में सबसे पहले यहाँ पर बात कर ले, हम यहाँ से इस नट को ढीला करके और इस वाले नट को टाइट किया तो हैंडल ढक जो होता था हैंडल से भी खट साउंड आता है, लेकिन हैंडल ढक को टाइट कर दिया इस फ्रंट वाले पोजीशन से, क्योंकि इस बाइक का हैंडल में कोई प्रॉब्लम मुझे देखने को नहीं मिला। इस बाइक का हैंडल से कोई प्रॉब्लम नहीं है। तब इस बाइक का हमने यहाँ पर शॉकर को चेकअप किया, शॉकर में भी कोई प्रॉब्लम मुझे देखने को नहीं मिला। उसके बाद इस बाइक में हमने चेक किया फ्रंट वाला यहाँ पे व्हील में जो वायरिंग लगा रहा था 6301 इस व्हील का वायरिंग नंबर है। इस व्हील का हमने वायरिंग भी चेकअप किया, लेकिन वायरिंग इस बाइक का प्रॉपर सही था। उसके बाद मैंने फिर इस बाइक को ड्राइव किया। ड्राइव करते वक्त मुझे एक ऐसा प्रॉब्लम मिला कि आप लोगों को हम बतला रहे हैं, ऐसा प्रॉब्लम आप लोगों के साथ भी हो सकता है। तो मेरे वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो भी हम वीडियो बनाते हैं खुद का एक्सपेरिमेंट वीडियो बनाते हैं। और आप लोगों को ये चीज़ पता होगा कि बिहार चलता है सिर्फ और सिर्फ जुगाड़ पे। तो हम बिहार से हैं, बिहार में मधुबनी जिला से हैं। इस बाइक का जो साउंड आ रहा है फ्रंट से वो आ रहा है, देखिए यहाँ पे डिस्क के कैलिपर से, देखिए डिस्क के कैलिपर किस तरह से आगे पीछे हो रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए इस बाइक में जो साउंड आ रहा है वो यहाँ से डिस्क के कैलिपर से आ रहा है। देखिए डिस्क का कैलिपर जो है कितना ज़्यादा आगे पीछे हो रहा है, देखिए किस तरह से आगे पीछे हो रहा है। इस तरह से आप चेकअप कर सकते हैं यहाँ से, देखिए कितना आगे पीछे हो रहा है, खटखट का साउंड आ रहा है। इस डिस्क को क्या करना पड़ेगा, डिस्क का सर्विस करना पड़ेगा। इस बाइक का डिस्क पैड अभी ख़राब नहीं, प्रॉपर सही है। इस बाइक में कुछ भी चेंज नहीं, सिर्फ और सिर्फ इस डिस्क को सर्विस करना है। सर्विस करने के लिए डिस्क कैलिपर को खोल करके बाहर निकालना पड़ेगा। चलिए हम फटाफट से इस डिस्क को खोल करके बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पे इस डिस्क को ओपन करने के लिए 12 mm का रिंग स्पिनर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ मशीन का। चलिए इस दोनों बॉल को हम खोल करके बाहर निकालो। देखिए डिस्क कैलिपर खुज करके बाहर आ गए यहाँ पे। इस बाइक का अभी डिस्क पैड भी प्रॉपर से है, डिस्क पैड अभी ख़राब नहीं हुआ है। इस बाइक का हम डिस्क पैड चेंज नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ इस डिस्क कैलिपर को सर्विस करेंगे। चलिए हम इस फटाफट से इस डिस्क कैलिपर को यहाँ से खोल करके बाहर निकाल लेते हैं। इसके लिए आपको ये जो 5 mm का एल्की बोल्ट, देखिए इस एल्की बोल्ट को खोल करके बाहर निकालना पड़ेगा। अगर आप लोग एल्की बोल्ट को नहीं खोल रहे हैं तो भी आप इस डिस्क कैलिपर को आप अच्छा से सर्विस कर सकते हैं। आप इस नट को नहीं ओपन करना चाहते तो इस पैड को इस तरह से दबाइए। देखिए यहाँ पे डिस्क पैड जो डिस्क शू है यहाँ पे बाहर निकल जाए। आपको यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको बाहर निकालना पड़ेगा। देखिए किस तरह से बाहर निकल गया। दोनों तरफ का डिस्क पैड को आप इस तरह से बाहर निकाल सकते, देखिए बाहर निकल गया। आप इसको अब नहीं निकालिए तो भी आपका काम चल जाएगा। तो अब क्या करना है, यहीं पे देखिए यही फ्लो हो गया। देखिए यहाँ पे किस तरह से आगे पीछे कर रहा है। तो अब इसको हम आस्ते आस्ते से इस पिस्टन पिन को बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पे कितना ज़्यादा देखिए जाम हो गया है। यहाँ पे डिस्क टाइट किया रहता है इस बकेट के ऊपर। इसका आप कंडीशन देख रहे हैं यहाँ पे किस तरह से रस्ट लग गया है, जंग लग गया है। इसको मुझे नहीं लग रहा है कि अभी तक इस बाइक का ये डिस्क कैलिपर को सर्विस किया गया होगा, क्योंकि अगर सर्विस होता तो इस तरह से यहाँ पे जंग नहीं लगा रहा था। अगर इसमें जंग लग जाएगा इस तरह से तो आपको बाइक का डिस्क जो है सो जाम पड़ रहा होगा, जाम हो जाएगा, व्हील भी प्रॉपर रन नहीं करेगा। अब क्या करना है, इसके अंदर आपको देखिए कितना ज़्यादा जंग लगा है। अब इसके अंदर आपको आप चाहे तो इसको अच्छा से वॉश कर सकते हैं। वॉश किस चीज़ से करना है, इस पर डीजल का यूज करना, नहीं आपको पेट्रोल का यूज करना है। इसको जो क्लीन करना है वो है इस एयर गन की मदद से। तो देखिए कितना ज़्यादा इसके अंदर रस्ट भरा है, देख रहे कितना कचरा है, देखिए कितना कचरा। अब आपको डिस्क पैड को आप चाहे तो खोल करके भी यहाँ पे सरेश का यूज कर सकते हैं। इसको रैपर भी बोलते हैं, सरेश का भी बोलते हैं। इससे हम इसको अच्छा से पहले क्लीन कर लेते हैं यहाँ पे इस तरह से, क्योंकि अभी डिस्क पैड ख़राब नहीं था, डिस्क ख़राब नहीं था, इसको हम यहाँ पर चेंज नहीं किए। ये अच्छा से क्लीन हो गया है। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर इस कैलिपर के अंदर इस हल के अंदर थोड़ा थोड़ा आपको यहाँ पे ग्रीस डालना है। इस तरह से इस रबर को चेंज बिल्कुल नहीं करना है। इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा करके इस दोनों होल के अंदर ग्रीस डाल देना है आपको, ताकि ये स्मूथ हो जाए और ये अच्छा से वर्क करना लगे।
इसका काम प्रॉपर फाइनली कंप्लीट हो गया। अब आपको यहाँ पर जो इसके ऊपर रस्ट लग गया, इसको क्या करना है, आप चाहे तो इस WD-40 का भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं इस तरह से। अगर आपके पास WD-40 नहीं है, आपको यहाँ पे देखिए इसको हम अच्छा से क्लीन भी करके आपको दिखला रहे हैं। WD-40 आपके पास नहीं है, WD-40 नहीं है, वो सरेश का हाथ ले लेना है और इसके मदद से इसको इस तरह से आपको रगड़ रगड़ के इसको साफ़ करना, क्लीन करना है इस तरह से। इस तरह से आपको अच्छा से रगड़ रगड़ के क्लीन करना है। फिर उसके बाद इस पर इंजन ऑयल थोड़ा डाल देना है ताकि लुब्रिकेट हो जाए। इस तरह से आपको यहाँ पे इंजन ऑयल का थोड़ा यूज करना है। यहाँ पे अब थोड़ा इंजन ऑयल का यूज करना है। फिर इसको इसके अंदर सेटिंग है। यहाँ पे डिश ऑयल, बहुत ऐसे भी मैकेनिक है जो हम देखे हैं इस पर डिश ऑयल का यूज कर रहे हैं, ब्रेक ऑयल का। इस पर ब्रेक ऑयल का यूज बिल्कुल नहीं करना है। इसको इसके अंदर आप प्रॉपर सेटिंग कर देना है। यहाँ पे देखिए इस तरह से आपको दबा करके सेटिंग कर लेना है। देखिए इसके अंदर जो साइड प्ले था वो भी चला गया, ख़त्म हो गया। अब इसके अंदर ज़रा सा भी प्ले नहीं, अब ये बिल्कुल संड नहीं करेगा। अब हम इसको अच्छा से हाथ को भी फ्रेश टॉवल की मदद सफाई कर लेते हैं और डिश को भी अच्छा से सफाई कर लेते हैं। एक चीज़ और हम आपको बता, इस डिश पैड पे, इस डिश पैड पे यहाँ पे ये जो डिश पैड है इसके ऊपर आपको थोड़ा भी ग्रीस, और नहीं यहाँ पे ग्रीस का यूज करना है, नहीं इंजन ऑयल का यूज करना है। आप डिश प्लेट लगाए, इस पर भी आपको ग्रीस का यूज बिल्कुल नहीं करना है। बहुत ऐसे कस्टमर है जिससे घिस घिस का साउंड आते रहता है, इस पे इंजन ऑयल का यूज कर देता है, ग्रीस से ऑयल यूज कर देता है। अगर ग्रीस या इंजन ऑयल का इस पे यूज कीजिएगा तो डिस्क आपको प्रॉपर वर्क नहीं करेगा, कैलिपर ख़राब हो जाएगा। तो चलिए अब हम इस डिस्क पैड को यहाँ पे फिट कर लेते हैं। इस तरह से आपको सेटिंग कर लेना है। फिट कर लेते हैं बाइक के अंदर। फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखिए नट प्रॉपर टाइट हो गया। अब हम 3-4 बार इस डिस्क लीवर को दबा के इसको टाइट कर लेते हैं। कर रहा है इसके अंदर से थोड़ा सा भी यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। अब हम देख रहे हैं अब इसके अंदर जो प्ले था प्रॉपर प्ले चला गया और ये अभी ये साउंड भी नहीं कर रहा है। बिल्कुल पहले यहाँ पे खटखट खटखट का साउंड कर रहा था, अब ये बिल्कुल साउंड नहीं कर रहा है। चलिए इतना ही, मिलते हैं फिर आप लोगों के साथ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम।